गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे आवर टॉपिक ऑफ डिस्कशन इज इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स. सपोज वी हैव अ स्क्वायर मैट्रिक्स ए ऑफ ऑर्डर 3x3. सो टू फाइंड आउट द इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स ए, फर्स्ट ऑफ ऑल वी डिनोट इनवर्स बाय दिस साइन. दिस इज कॉल्ड इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स ए. What is the first and most important condition? That determinant of matrix A should not be equal to zero. What does this means? This means that matrix should be non-singular. Non-singular means its determinant should not be equal to zero. If the determinant of a matrix is equal to zero, that means it is a singular matrix. And we will not find the inverse of a matrix. It is impossible to find the inverse of a singular matrix. So, if this first condition fulfills, then we will find out the inverse of a matrix. And what is the formula for that? Adjoint of A upon determinant of A. Adjoint of A upon determinant of A. Suppose this is the matrix A11, means first row, first column, first row, second column, first row, third column. Second row, first column, second row, second column, second row, third column, third row, first column, third row, second column, third row, third column. This is the positioning of this matrix. And what about adjoint? Adjoint of A means, first of all, we will find out what cofactors C11, C12, C13, C21, C22, C23, C31, C32, C33. C, instead of A, I use the word C. C represent cofactors. A represents elements of A matrix. This is the positioning of this matrix. We always find inverse of a square matrix. Square matrix means rows, M rows should be equal to n columns. M rows, when M rows is equal to n columns, means it is a square matrix. And order is 3x3. 3 rows and 3 columns. Clear? So, for finding out adjoint of A, first of all, we will find cofactors. Then we will take transpose of that particular cofactors. So, this is the way to find out adjoint. And for determinant, I will explain that formula also. So, to explain the inverse of a matrix, let us first take any A matrix of order 3x3. So, let us take a matrix. Suppose, let us suppose this is A matrix. I am taking 3x3. Okay, elements are 1, 2, 1, 3, 0, 1, 2, 1, 5. So, I have taken this matrix. So, first of all, first condition is it should be non-singular. So, that means first of all, we have to find out determinant to see whether it is non-singular or not. So, for to finding out the determinant, what is the formula? We will expand any. It's our choice. Ki hum first row ko expand kare ya first column ko, kisi ko bhi, second ko bhi, third ko bhi, kisi ko bhi expand karke hum apna determinant nikal sakte hain. So, we are choosing first row. So, first rule, jo first element le rahe hain, uska first sign kya hoega? Positive. So, as it is 1 ko likh rahe hain. 1, ध्यान से देखिए, A11 पे 1 की पोजीशनिंग है. अब इसकी कॉलम 1 जहां पर सिचुएटेड है, उस कॉलम को और उस रो को छोड़ देंगे. ब्रैकेट स्टार्ट होगी,
क्या रह गया हमारा, 0 × 5 − 1 × 1 क्लोज, यानी कि हमने क्रॉस मल्टीप्लाई करके एलिमेंट्स को जो बचे हुए हैं आपस में माइनस कर दिया। देन अब नेक्स्ट साइन हम लेंगे, यहां पॉजिटिव लिया, नेक्स्ट साइन हमारा नेगेटिव हो जाएगा। अब सेकंड रो, फर्स्ट रो का सेकंड एलिमेंट क्या है, 2, उसको ले लेंगे। अब ये सेकंड कॉलम और फर्स्ट रो को छोड़ दिया, 3 × 5 − 2 × 1, अब +1 हो गया, पॉजिटिव साइन हो गया 1। और अब थर्ड कॉलम और फर्स्ट रो को छोड़ दिया, तो वी हैव 3 − 0, 3 × 1 = 3, 2 × 0 = 0। तो अब हमारे पास क्या आया, 1 − 0 − 1 − 2 = 15 − 2 + 3। तो ये हमारे पास आया −1 − 2 × 13 + 3, तो वी आर लेफ्ट विथ −1 − 26 + 3। तो हमारे पास −27 + 3, तो −24 क्या है हमारा डिटर्मिनेंट, एंड इट इज नॉट इक्वल टू 0। हेंस इट इज पॉसिबल टू फाइंड व्हाट, इट इज पॉसिबल टू फाइंड इनवर्स ऑफ दिस मैट्रिक्स। सो टू फाइंड आउट द इनवर्स, अब हमारे पास डिटर्मिनेंट कितना है, −24, और अब हमने क्या फाइंड आउट करना है, इनवर्स। तो लेट अस, फॉर इनवर्स व्हाट वी हैव टू डू, हमें क्या चाहिए, डिटर्मिनेंट तो मिल गया, क्या रह गया हमारे पास, एडजॉइंट ऑफ ए। तो एडजॉइंट को निकालने के लिए, जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूं, व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू फाइंड आउट कोफैक्टर्स फर्स्ट, एंड देन वी विल, व्हाट वी विल डू, कोफैक्टर्स को फाइंड आउट करके उस मैट्रिक्स का क्या ले लेंगे हम, ट्रांसपोज। तो चलिए अब हम निकाल लेते हैं इसी मैट्रिक्स के कोफैक्टर्स। तो हमारे पास मैट्रिक्स जो है, कौन सी है हमारे पास, ए मैट्रिक्स। ए मैट्रिक्स के एलिमेंट्स हैं हमारे पास, हम दोबारा से लिख लेते हैं, ए मैट्रिक्स के हमारे पास एलिमेंट्स क्या थे, वी हैव 1 − 2 − 1 = 3 − 0 − 1 = 2 − 1 = 5, और ऑर्डर क्या था, 3/3। तो सबसे पहले अब हम क्या निकालेंगे, वी विल फाइंड आउट व्हाट, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड आउट कोफैक्टर्स। सो फॉर फाइंडिंग आउट कोफैक्टर्स, यानी कि C11 कैसे निकालेंगे हम, −1, ये हमारा फॉर्मूला है −1। कोफैक्टर की पोजीशनिंग क्या है, 1 1, यानी कि फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो वो इसकी पार आ जाएगी। उसके बाद यानी कि हमने फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम छोड़ दिया, तो आगे क्या बचा, 0 × 5 − 1 × 1, तो ये हमारे पास क्या आ गया, 1 − 1 की पार 2 एंड 0 − 1, एंड दिस इज इक्वल टू 1 × −1, दिस इज इक्वल टू −1, क्योंकि ये स्क्वेयर है, तो −1² मीन्स ये 1 में कन्वर्ट हो गया, और ये −1, और हमारे पास −1 आ गई। C12 निकालेंगे, देन अगेन −1 की पार 1 + 2, अब ये हमारे पास क्या आ गया, 1 + 2 इसकी पार आ गई, देन 3 × 5 − 2 × 1, यानी कि हमने क्या किया, सेकंड कॉलम और सेकंड रो, सेकंड कॉलम एंड फर्स्ट रो को हमने छोड़ा, तो हमारे पास 3 × 5 = 2 × 1, एंड दिस इज −1 की पार 2, और हमारे पास 3, और हमारे पास आया 15 − 2, तो ये आ गया हमारे पास −1 × 13, दिस देयर कम्स −13। फिर हमारे पास आ गया C13 − 1 की पार 1 + 3, ये हमारे पास आ गया 3 × 1 − 2 × 0 − 1 की पार 4, और ये हमारे पास आ गया 3 − 1 की पार 4 और 3 − 0, तो ये हमारे पास आ गया 1 × 3, तो ये हमारे पास आ गया 3।
देन हमारे पास सेकेंड, अब हम सेकेंड रो स्टार्ट कर दी है, सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम माइनस वन की पावर टू प्लस वन जो इसकी पोजीशन है। फिर अब हमने क्या किया, सेकेंड जो हमारा फर्स्ट कॉलम और सेकेंड रो को, ये हमारी सेकेंड रो स्टार्ट हो गई है और फर्स्ट कॉलम है तो इसको छोड़ देंगे। हमारे पास क्या बचा फिर, हमारे पास रिमेनिंग हमारे पास है टेन माइनस वन, तो ये हमारे पास आ गया माइनस वन इंटू नाइन। अब हम थोड़ा फास्ट करेंगे, सी टू टू आ गया माइनस वन की पावर टू प्लस टू, और ये हमारे पास आ गया फाइव माइनस टू, और ये आ गया माइनस वन की पावर फोर इंटू थ्री, तो वन इंटू थ्री ये हमारे पास आ गया थ्री। देन सी टू थ्री हम निकालेंगे तो हेयर कम्स माइनस वन की पावर टू प्लस थ्री, तो ये हमारे पास आ गया वन माइनस फोर, तो ये आ गया माइनस वन और माइनस थ्री, और ये हमारे पास आ गया, हमारे पास ये इंटू था तो ये आ गया हमारे पास थ्री। उसके बाद हम लगाएंगे थ्री वन, तो ये हमारे पास आ गया माइनस वन की पावर थ्री प्लस वन, टू माइनस जीरो, दिस इज इक्वल टू वन माइनस वन इंटू टू, तो ये आ गया हमारे पास टू। सी थ्री टू हमारे पास आ गया माइनस वन की पावर थ्री प्लस टू, मैं मेथड आप सबको बता चुकी हूँ एक बार, हम रिपीट नहीं कर रहे उसको। एंड ये हमारे पास आ गया वन इंटू टू, तो ये हमारे पास आ गया टू, यानी कि माइनस वन माइनस टू था, ये माइनस माइनस कैंसिल हो गए आपस में, तो हमारे पास बच गया टू। उसके बाद सी थ्री थ्री में हम देखेंगे माइनस वन की पावर थ्री प्लस थ्री, तो ये हमारे पास बच गया जीरो, ये देखो ये है ना, तो जीरो माइनस सिक्स, तो ये हमारे पास आ गया वन इंटू माइनस सिक्स, तो ये आ गया हमारे पास माइनस सिक्स। तो अब हम को फैक्टर्स जो है उनको अरेंज करेंगे, तो ये मैट्रिक्स हमारी अगर इसकी पोजीशनिंग देखे, देखो माइनस वन माइनस थर्टीन देन थ्री अकॉर्डिंग टू देयर पोजीशन, अकॉर्डिंग टू देयर पोजीशन, अब हम इसको लगा रहे हैं अकॉर्डिंग टू देयर पोजीशन। ये देखिए सी वन वन सी वन टू सी वन थ्री हम इसको लिख रहे हैं अपनी मैट्रिक्स को, तो ये हमारे पास आ गया माइनस नाइन थ्री थ्री टू टू माइनस सिक्स, तो ये हमारे को फैक्टर्स आ गए। अब हमने इस को फैक्टर की मैट्रिक्स का क्या ले लेना है, ट्रांसपोज, हम इस सारी मैट्रिक्स का क्या लेंगे, ट्रांसपोज, तो वो हमारे पास क्या आ जाएगा, अब ये रो को किस में कन्वर्ट कर देंगे, कॉलम्स में, तो ये फर्स्ट रो को कॉलम में लिख देते हैं माइनस वन माइनस थर्टीन थ्री, सेकेंड रो को भी कॉलम में कन्वर्ट कर देते हैं माइनस नाइन थ्री थ्री, थर्ड रो को भी कॉलम में टू टू माइनस सिक्स, तो ये हमारा आ गया एडजॉइंट। और अब ए इनवर्स क्या आएगा, एडजॉइंट डिवाइडेड बाय डिटर्मिनेंट, तो एडजॉइंट क्या आ गया हमारा, और डिटर्मिनेंट हमें पहले ही पता है कितना है, हम निकाल चुके थे माइनस ट्वेंटी फोर, तो ये आ गया हमारा ए इनवर्स जब हमने क्या किया, अपनी को फैक्टर्स को ट्रांसपोज लिया, तो ये हमारा एडजॉइंट बन गया सारा, दिस इज द एडजॉइंट, और यहाँ हमने क्या किया, एडजॉइंट को लिखा, और इस अपॉन क्या आना था हमारा डिटर्मिनेंट, उसकी जगह हमने माइनस ट्वेंटी फोर वन अपॉन माइनस ट्वेंटी फोर लिख दिया, इनवर्स है उसका डिवाइड है तो वन अपॉन ट्वेंटी फोर, सो दिस इज द इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स। तो एक बार हम इसको रिपीट करते हैं सारे के सारे को, इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स, हमने क्या किया, सबसे पहले हमने देखा था कि इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स का हमारे पास ये पोजीशनिंग देखी थी कि थ्री बाय थ्री ऑर्डर की हमारे पास मैट्रिक्स है, ए वन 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 यानी कि फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, एम रोज एन कॉलम, स्क्वेयर मैट्रिक्स है, सबसे पहले हम देखते हैं कहीं वो सिंगुलर मैट्रिक्स तो नहीं, नॉन सिंगुलर होना बहुत ही जरूरी है, यानी कि डिटर्मिनेंट शुड नॉट बी इक्वल टू जीरो, अगर इक्वल टू जीरो है मीन्स वो सिंगुलर है, तो हमें नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स चाहिए। तो फिर सबसे पहले हमने भी डिटर्मिनेंट देखा, डिटर्मिनेंट हमने देखा, हमने डिटर्मिनेंट निकाला, हमारा डिटर्मिनेंट माइनस ट्वेंटी फोर आया, दैट मीन्स कि हम इनवर्स फाइंड आउट कर सकते हैं। जब हमने इनवर्स फाइंड आउट देखा कि हम कर सकते हैं, तो उसके बाद हमने इनवर्स को फाइंड आउट किया,
और इनवर्स को फाइंड आउट करने के लिए हमने को फैक्टर्स पहले निकाले। को फैक्टर्स को निकालने के बाद हमने उन को फैक्टर की मैट्रिक्स का ट्रांसपोज ले लिया और वो ट्रांसपोज हमारा बन गया एडजॉइंट। तो एडजॉइंट को निकालने के बाद हमने फॉर्मूले में पुट कर दी वैल्यूज। सो -1/24 और साथ में हमने लिख दिया एडजॉइंट। सो दिस इज द इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स। होप आप सबको ये समझ आ गया होगा। थैंक यू।